वेल्कम बैक तो दर न्यू व्लाग वी ड्यूटी के लिए नादो के रेडी है तो चलिए भी चलेएगे ड्यूटी आज कुछ इंट्रस्टिंग होने वाला आज कुछ न्यू शेर करेंगे जो आज तक व्लॉग में नहीं किया है तो चलिए चैनल पर बने रहें वीडियो पस सब्सक्राइब करें तो चलिए शुरू करते हैं प्लीस एन तक वीडियो में बने रहें कुछ इंट्रस्टिंग करते हैं आज करते हैं कुछ तुपानी लेट्स गो हैलो गाइस आई में इन दे लेबराटरी और वी आर गूंग तो दो सम्थिंग न्यू यू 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 कुछ केमिकल्स मैंने लिए हैं उन्हें देख के आप आइडिया लगाएं किया क्या प्राक्टिकल होने वाला है I have this aluminium metal, zinc metal, HCL that is hydrochloric acid and this king of the chemicals, H2SO4, sulfuric acid सबी chemicals and apparatus को students के साथ discuss करने के बाद practical हमने start किया इसमें आपको मिलाना है dilute sulfuric acid और plus zinc देखिए उसके बाद इस तरह से reaction होना शुरू हो जाएगी और जो इसमें है hydrogen gas produce होना शुरू हो जाएगी hydrogen gas को किस तरह से आप किसी में collect कर सकते हो उसके लिए simply एक तरीका आप किसी एक balloon को लेकर flask के उपर लगा लें और वो hydrogen सारी सारी आपकी balloon में collect हो जाएगी इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं very simple way सबसे आसान तरीका है यह होता क्या है यह जिंक है यह सिल्फियूरिक एसड़ सिल्फियूरिक एसड़ का यह सोफोर है यह जिंक के साथ जूड़ जाता है तो हमें दे देता है जैड़ एनलसोफोर जिंक सिल्फियूरिक एसड़ का यह अकेला हो जाता है यह हो गया hydrogen गैस अकेली यहाँ पर निकल जाती है जो हमें चाहिए होता है यह तो इस तरह से हम जिंक सिल्फियूरिक एसड़ को मिला कर यहाँ पर hydrogen गैस को create कर सकते हैं दूसरा हम aluminium और diluted hydrochloric acid को मिला कर भी hydrogen gas बना सकते हैं यहाँ पर aluminium chloride आपको मिल जाएगा और plus H2H2 जो गैस है वो hydrogen है वो गुबारे में बढ़के आप उड़ा सकते हैं after study let's play some cricket and make some interesting and beautiful shots आप cricket shot का मजा लीजिए और मैं आपके लिए play करता हूँ अच्छा सम म्यूजिक this one slide don't you wanna dance with me no I could dance I might go jack guys thanks for watching please subscribe the channel thank you so much film rengi take care bye bye